الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ودعائي يوتيكا حبه حسنينا وأباهما وأمهما وأولاده وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم وصدق النبي الكريم الأمين الحكيم جہاں روضہِ پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں تو پھر اور کیا ہے بشر کی سر عرش مہمان نوازی یہ عظمت نہیں تو پھر اور کیا ہے جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے اسے اور کیا نام دے گا زمانہ یہ رحمت نہیں تو پھر اور کیا ہے تم اقبال یہ نعت کہتو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کہہ رہے ہو کہاں تو کہاں وہ ممدوع یزدہ یہ جرت نہیں تو پھر اور کیا ہے بالکل سادہ کر دیں دوستانِ گرامی قدر اللہ کی پاک بارگاہ میں التجا کرتا ہوں کہ جتنی بات بھی میری زبان سے نکلے وہ کلمۃ الحق بن جائے اور کلمۃ الحق میری زبان سے جاری ہو اور جو زبان سے جاری ہو وہ میرے دل کی کہانی بھی بن جائے اور آپ کے دلوں تک بھی پہنچ جائے اقبال نے کیا خوب کہا کہ دل سے نکلے بات اثر رکھتی ہے پر نہیں مگر طاقتیں پرواز رکھتی ہے جو دل سے بات نکلتی ہے وہی پرواز رکھتی ہے دوستانِ گرامی قدر میری التجا ہے اپنے رب کریم سے کہ جتنی بات میری زبان سے نکلے وہ میرے دل کی کہانی ہو جائے اور آپ کے بھی دل کی کہانی بن جائے میں نے ثنامۂ کلام سے جس آیہ کریمہ کو موضوع گفتگو لیا اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں اپنے محبوب کے حوالے سے جب بھی بندہ کوئی اپنے آپ کو سنوارنا اور سدھارنا چاہتا ہے تو آئیڈیل بناتا ہے کسی بھی شخصیت کو کسی بھی ہستی کو آئیڈیل بناتا ہے بندہ پوچھے یہ لباس کیوں پہنا ہے وہ کہتا ہے کہ وہ فلاں بندہ پہنتا ہے میں اس کی نقل اتارتا ہوں یار یہ پگڑی کیوں پہنی ہوئی ہے یہ فلاں کی وجہ سے پہنی ہوئی ہے عینک کیوں لگائی ہے یہ فلاں کی وجہ سے لگائی ہے یہ کام کیوں کیا یہ فلاں کی وجہ سے کیا ہے تو بندے کی زندگی میں آئیڈیل پرسنیلٹی ہوتی ہے اس کے مطابق بندہ اپنے آپ کو ڈھالنا چاہتا ہے میری اور آپ کے بتانے سے آئیڈیل بننا اور بات ہوتا ہے کوئی کسی چودھری کے کہنے پہ بنے کہ یہ میرا آئیڈیل ہے تو بندے کو فخر ہو جاتا ہے کہ چودھری بھی مجھے آئیڈیل سمجھتا ہے اور کوئی کسی کو وزیر کہہ دے وہ بھی بڑا عجیب فیل کرتا ہے اپنے اندر کہ میں بڑا ہو گیا ہوں کہ اب بڑے بڑے بھی مجھے آئیڈیل بناتے ہیں میرے اور آپ کے نبی کو کسی اور نے آئیڈیل نہیں بنایا اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے اور اس کتاب میں آئیڈیل کہہ رہا ہے کہ لوگوں جب بھی سنورنا چاہو سدھرنا چاہو کسی اور کے در پہ نہ جانا مصطفیٰ کے گھر آ جانا سنور جاؤ گے اور یہ ایسا نمونہ ہے جو اس نمونے میں آ گیا رنگ کا کالا بھی ہو تو قیامت تک دلوں تک راج کرتا رنگ نہیں دیکھے جاتے جو بھی اس در پہ آیا یا دلوں کے سودے ہوتے ہیں اگر رپیٹ بند کر دیں تو مہربانی نہیں یہ ڈبل تو دوستانے گرامی قدر رنگ کے کالے تھے یا کالے نہیں دیکھے جاتے رنگ کے کالے ہو کالے یا گورے نہیں دیکھے جاتے ایک حدیث کے الفاظ ہیں کہ اللہ تمہارے جسم کو نہیں دیکھتا کہ بندہ بڑا مضبوط ہے
بڑا طاقتور ہے، اللہ تمہارے جسموں کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہاری صورت کو بھی نہیں دیکھتا۔ صورت کو کیسے دیکھتا؟ وہ خود کہتا ہے وہ والذی یصورکم فی الارحام، اللہ وہ ہے جو ماں کے رحم میں تجھے تصویر دیتا ہے۔ اب اسے صورت سے تو کوئی غرض نہیں، جو ماں کے رحم میں اور اندھیری دنیا میں تجھے تصویر دے رہا ہے اسے اس تصویر سے کیا غرض؟ کیف ہے یہ شان، جیسے وہ چاہتا ہے، وہ کسی سے پوچھتا نہیں اور اسے کسی سے پوچھنے کی غرض بھی نہیں۔ اللہ الصمد، وہ بے نیاز ہے، اور وہ چاہے تو بن باپ پیدا کر دے، وہ چاہے تو بن ماں پیدا کر دے، یہ اس کی قدرت ہے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، وہ ہر چیز پر قادر ہے، اس کو صورت سے بھی نہیں غرض۔ پھر آقا فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، پھر کس چیز سے غرض ہے؟ آپ فرماتے ہیں اللہ تمہارے دل دیکھتا ہے، دل دیکھتا ہے۔ مدینہ پاک کی وادی تو آپ کو یاد ہے، آقا رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ میں داخل ہوئے تو سبھی انتظار میں تھے کہ حضور میرے گھر میں ٹھہرے، میرے وقت جاگ جائیں، حضور میرے گھر میں تشریف فرما ہوں، حضور میرے گھر میں جلوہ گر ہوں، ہر ایک دیکھ رہا تھا۔ لیکن حضور کی سواری حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر جا رکی، تو شہر نے کیا نقشہ کھینچا ہے کہ ماڑی کلی تھی خوشبخت ایوب دی، جتھے جا کے رکی ڈاچی محبوب دی، نیویاں دا پرانا ہے ساڈا نبی، کوٹھیاں تے چڑھے ویکھ دے رہ گئے۔ اب بڑے بڑے دیکھتے رہ گئے کہ ہمارے گھر حضور جلوہ گھر ہوں، لیکن حضور ایک غریب کے گھر جا کے رک گئے۔ تو یہاں دل دیکھے جاتے ہیں، نہ صورتیں دیکھی جاتی ہیں، نہ جسم کی کوئی اہمیت ہے۔ تو دوستان گرامی قدر، آؤ ہم اپنے دلوں کو سنوارنا چاہتے ہیں تو ایک ہی حل ہے، ایک ہی راز ہے، اور ایک ہی وسیلہ ہے۔ اللہ قرآن میں بتا رہا ہے کہ لوگوں اگر سنوارنا چاہتے ہو تو میرے مصطفیٰ کو نمونہ بنا لو، جو اس سانچے میں ڈھل جائے گا اللہ اس سے پیار کرے گا۔ ایک حدیث کے الفاظ ہیں، آقا رحمت سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ہے کوئی جو میری پانچ باتوں پر عمل کرے، میری اس نصیحت پر، میری اس وصیت پر عمل کرے؟ تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، آقا میں۔ تو حضور نے ہاتھ تھام لیا، تو جس کا وہ ہاتھ تھام لیں اس سے بڑے بھی بخت ہوتے کسی کے، جن کا وہ ہاتھ تھام لیں۔ تو دوستان گرامی قدر، جن کے ہاتھ ان کے ہاتھوں میں ہوں اس سے بھی بڑا بخت والا کوئی نہیں ہو سکتا۔ تو حضرت ابو ہریرہ کے کیا دل کے ماحول ہوں گے، یہ حضرت ابو ہریرہ جانتے ہیں یا ابو ہریرہ کا رب جانتا ہے؟ تو تڑپ اٹھے، حضور فرماتے ہیں کہ پانچ باتیں کبھی نہ چھوڑنا، اور یہ عمل والوں تک پہنچا دو، جو عمل کرے یا عمل والوں تک پہنچا دے۔ تو حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ پانچ نصیحتیں کی، کتنی نصیحتیں؟ پانچ، یہ آپ نے یاد کرنی ہے۔ پہلی نصیحت حضور فرماتے ہیں کہ گناہ سے بچتے رہو، بہت بڑے عبادت گزار بن جاؤ۔ اب عبادت گزار بننے کے لیے حضور نے نیکیوں کی طرف توجہ نہیں دلوائی کہ نیکیاں کرتے رہو، حضور نے ایک نسخہ بتایا کہ اگر بڑے عبادت گزار بننا چاہتے ہو اور بڑے نیک بننا چاہتے ہو تو بس ایک کام کر لو، اپنے آپ کو گناہ سے روک لو۔ پرانے بزرگ اکثر چوکوں میں بیٹھ کے جب بچوں کو یا گھروں میں جب اپنے بچوں کو سمجھاتے ہیں تو کہتے ہیں، پتر نیکی وڈی نیکی نہیں ہوندی، گناہ تو بچنا وڈی نیکی ہوندا ہے۔ یہ بات اس لیے اہمیت کی حمل نہیں کہ یہ ہمارے بزرگ کہہ رہے ہیں، یہ اس لیے اہمیت کی حمل ہے کہ یہ بات ہمارے آقا سے ملتی ہے۔ یہ انداز ان کا اپنا ہے، رنگ ان کا اپنا ہے، لیکن بات ہمارے آقا کی ہے کہ حضور فرماتے ہیں نیکی بڑی نیکی نہیں بلکہ اپنے آپ کو گناہ سے روکتے رہنا بڑی نیکی ہے۔ بڑے عبادت گزار بننا چاہتے ہو تو اپنے آپ کو گناہ سے روک لو۔ ایک پیر صاحب کے مرید تھے، آج تو پیروں کا حال بھی عجیب ہو چکا ہے، ہر پیر کی غرض مرید کی جیب پر رہتی ہے، اس کے ہاتھ پر رہتی ہے کہ کتنا مال لایا ہے اور کتنے کیسے انداز میں آیا ہے، ہاتھ میں کتنے پیسے لے کے آیا ہے، کیا نذرانہ لے کے آیا ہے۔ آج تو ماحول ہی بدل چکے ہیں۔ ایک وقت تھا جب مریدوں کے دل صاف کیے جاتے تھے، یہ دل کی آلودگی کو پاک کیا جاتا تھا، آستانے لوگوں کو اللہ کی راہ دکھایا کرتے تھے، آستانے جب لوگوں کے دلوں کو مدینہ بنایا کرتے تھے۔ آج تو رنگ ہی بدل چکے ہیں،
वो पीर साहब से मिलने के लिए गया तो रास्ते में एक औरत ने मदद के लिए पुकारा, प्लीज हेल्प मी, मेरी मदद कीजिए। तो लड़का तड़प उठा के, मेरे नबी की सुन्नत में है कि कोई मदद को पुकारे तो उसकी मदद करनी चाहिए। लड़का कमरे के अंदर गया तो लड़की ने कुंडी लगा ली। अब लड़का परेशान हो गया और लड़की कहने लग पड़ी, अगर तूने मेरी मर्जी का काम ना किया और मेरी मर्जी पर ना चला तो मैं तुझे बदनाम करूंगी, सारे मुआशरे में, सारे जमाने में मैं बदनाम करूंगी। अब रास्ता भी कोई नहीं और इससे जान छुड़ाने की कोई तरकीब भी जहन में नहीं थी। तड़पने लग पड़ा और उसको पुकारा जो दिल की सुनता है। अब जुबान से भी कुछ नहीं कहा कि अब कैसे जान छुड़ाई जाए, दिल ही दिल में कह रहा होगा, अल्लाह एक दिन यूसुफ भी फंस गया था, वो तेरे नबी थे अलैहिस्सलाम और उनके पास भी कोई तरकीब नहीं थी, जैसे तूने उन्हें बचाया आज इस एक आजिज बंदे को भी बचा ले, एक हकीर बंदे को भी बचा ले। उसके जहन में एक तरकीब आई, उसने कहा कि मैं पेशाब कर लूं फिर तेरी हाजत पूरी करता हूं। उसने कहा ठीक है। वो बाथरूम गए और जितनी गलाजत थी बाथरूम की वो सारी अपने चेहरे पे मल ली और सारे वजूद पे मल ली। और इसी हालत में जब लड़की के सामने आए तो लड़की ने नाजेबा लफ्ज कह के कुंडी खोल के भाग गई कि ऐसे इडियट बंदे के साथ तो कोई भी बोलने पर तैयार नहीं, मैं कैसे अपनी हाजत तेरे साथ पूरी करूं। ये तड़पती, ये बातें करती हुई चली गई, लेकिन उस लड़के ने अपने रब का शुक्रिया अदा किया, या अल्लाह आज तेरी मेहरबानी ना होती, आज तेरी मदद शामिल हाल ना होती तो आज इसके चुंगल से बचना बड़ा मुश्किल था, बड़ा मुश्किल था। या अल्लाह ये तेरी मदद थी कि आज मैं इसके चुंगल से भी आजाद हो गया और तेरी मदद ने मेरी मदद की। तो जब बाहर निकला, घर को गया, दोबारा गुसल किया, गुसल करने के बाद फिर अपने पीर के चौखट पे हाजिरी दी। पीर साहब दिल वाले थे, वो जेब नहीं देखते थे, दिल देखते थे। कहते बेटा आज तुमसे खुशबू बड़ी आ रही है, कौन सा इत्र लगाया है, कौन सी खुशबू लगाई है। कहा हजरत कुछ भी नहीं, बस आपसे मिलना था। घर गया, गुसल किया और मैंने कहा फिर अपने हजूर से मिलता हूँ, बस हजूर गुसल करके आपके पास आ गए। कहा बेटा तुमसे खुशबू बड़ी प्यारी आ रही है, आज से पहले ऐसी खुशबू नहीं देखी, कौन सा इत्र लगाया। कहा हजरत कोई इत्र नहीं लगाया। कहा कुछ तो मामला है। कहा एक मामला है। सारा वाक्या सुनाया, सारा वाक्या सुनाया। कहा बेटे इससे बड़ी भी कोई खुशबू होती है, बंदे के गुनाह दस्तरत में हो, कुदरत में हो, हाथ में हो। मेरे और आपके नबी फरमाते हैं कि बंदे के हाथ में गुनाह हो और कोई लड़की उसे दावत दे गुनाह पर और वो गुनाह उसकी दस्तरत में हो, लड़की की दावत ठुकरा दे कि वो देख रहा है। तो मेरे और आपके नबी फरमाते हैं जब रोजे मैशर किसी को कोई साया नसीब नहीं होगा, हर एक तड़प रहा होगा, जिसने अल्लाह की रजा की खातर, अल्लाह की मर्जी की खातर गुनाह छोड़ा, अल्लाह उसे अपने अरश का ठंडा साया नसीब फरमाएगा, अपने अरश का ठंडा साया नसीब करेगा कि तूने मेरी खातर गुनाह छोड़ा है, आज ले मजे हशर में भी अपने रब की रहमत की साई की। तो दोस्ताने ग्रामीण कदर, गुनाह से बचना बड़ी नेकी नहीं, मेरे और आपके नबी फरमाते हैं नेकी करना बड़ी नेकी नहीं बल्कि अपने आप को गुनाह से बचाना बहुत बड़ी नेकी है। बहुत बड़ा इबादत गुजार वो होता है जो अपने आप को गुनाह से रोकता रहता है। मेरी दादी जी फरमाया करती थी, बेटे अपनी शर्मगाह को कभी पलीत ना होने देना, कभी पलीत ना होने देना, दुनिया में कभी इज्जतदारी के लफ्ज से कम लफ्ज नहीं मिलेंगे, लोग तुझे इज्जतदार समझेंगे। तू इज्जतदार बनता ही तब है जब अपनी शर्मगाह को रोक लेता है। तो दोस्ताने ग्रामीय कदर, आज माहौल कैसे हैं, नेट के जरिए से और फोन कॉल के जरिए से और बाजारों में घूमकर और मुख्तलिफ हवालों से और मुख्तलिफ चुराओं में बैठकर लोगों की इज्जतों पर जब तान जनी करते हैं तो ये भी ख्याल कर लिया करो, शाम का बाजार भी था और कोई लोग ताने देने वाले भी थे, वो बाजार को भी याद रखा करो। जब बाजार में फिरने वाली बेटी ये समझ लिया करो कि ये भी कहीं मजबूर ना आई हो। और जब हमारी नजर उठती है, बड़े दावे करते हैं कि हम हुसैन के आशिक हैं,
दावे तो ये हैं कि हम हुसैन के नाम पे मर मिटने वाले हैं, तो कभी ये भी ख्याल कर लिए करो कि बाजार में फिरने वाली बेटी ये भी किसी की बेटी है, और इसकी तरफ देख रहा हूं तो शाम का बाजार याद कर लिया करो। दोस्ताने ग्रामीण कदर, आओ दूसरी वसीयत और नसीहत मेरे नबी फरमाते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अल्लाह की रजा पर राजी हो जाओ, बहुत बड़े गनी हो जाओगे। अब गनी के लिए ये नहीं कहा ये करो ये करो, हजूर फरमाते हैं बस अपने रब की रजा पर राजी हो जाओ। जो उसकी रजा पर राजी हो जाता है वो बहुत बड़ा गनी हो जाता है, उसे किसी की परवाह नहीं रहती, बस एक काम कर ले वो उसकी रजा पर राजी हो जाए। इसलिए तो एक शायर ने कहा, ओ बहश्त मेरे केड़े लेखा जिथे तू नजरी ना आवे, ओ दोज़ख मैनू लख बहश्ता जिथे तू आवे ते जावे। तो दोस्ताने ग्रामीण खदर, जो उसकी रजा में जिंदगी गुजारता है वो बहुत बड़ा गनी हो जाता है। करबला का वाकया याद नहीं है, इधर तख्त था, रनाइयां थी, लताफते थी और ऐशो इशरत थी, यहाँ पे सरदारियां थी, बादशाह थी, इधर भूख थी, प्यास थी, तड़प थी, बच्चे तड़प रहे थे, छह माह का असगर भी प्यासा था। इधर तो ऐशे थी, सरदारियां थी, बादशाह थी, तख्त था, इधर रेत थी, लेकिन हुसैन ने उसकी रजा के लिए रेत को चुना, वो तख्त पर बैठा भी मुर्दा हो गया, ये नेदे पे चढ़ के भी जिंदा हो गया। ये मोहब्बत है, लेकिन मैं कहूँगा कि नारों का टाइम भी मुझे ही दे दें ताकि ज़्यादा वक़्त ना हो जाए और मज़दूर बंदा परेशान ना हो जाए। तो दोस्ताने ग्रामीय खदर, मेरे आका हुसैन नेदे पर थे और वो तख्त पर था। मैं कहा करता हूँ जो सच पर हो वो नेदे पर भी जिंदा है, और झूठ पर हो तो बंदा तख्त पर भी मुर्दा है, तख्त भी उसे जिंदगी नहीं दे सकता। तो मेरे और आपके नबी फरमाते हैं जो उसकी रजा पे राजी हो गया वो गनी हो गया। अब परवाना थी भूख की, अब परवाना थी प्यास की, अब परवाना थी बच्चों के कटने की, अब परवाना थी अकबर की जवानी की, अब परवाना थी असगर की मासूमियत की, अब परवाना थी, बस परवाह थी तो एक बात की कि अल्लाह तू राजी हो जा। जान दी दी उसी की थी, हक तो ये था कदा ना हुआ। तेरे नाम पे मिटा हूं निशान से क्या गरज, मुझे खाक में मिलाकर मेरी खाक भी उड़ा दे। हुई बारिश करम की उसी वक्त आसमां से, जब मैं लिपट के रोया तेरे संगे आस्तां से। तो दोस्ताने ग्रामी खजर, जो उसकी रजा पे राजी हो जाए, जो उसकी रजा पे राजी हो जाए वो गनी हो जाता है। और तीसरी वसीयत और नसीहत हजूर फरमाते हैं कि अपने हमसायों का खास ख्याल रखो, उनके साथ उसने सलूक करो, उनका ख्याल रखो, उनके साथ अच्छा सलूक बरतो। हजूर फरमाते हैं जो अपने हमसाए के साथ नेक सलूक रखता है वो कामल मुसलमान बन जाता है। आज ईमान से देखिए, किसी पड़ोसी की तो बात दूर की है, आज तो घर वाले घर से तंग हैं, आज बहन भाई एक दूसरे से तंग हैं। मैं एक नशिस्त में था और ये कानों से बातें मैंने सुनी। दोस्ताने ग्रामी कदर, एक कानों से बातें सुनी, बेटियां पुकार रही थी, उनके बाप फौत हो चुके थे, माँ ने किसी गलती की वजह से या बिना गलती, वल्लाहु आलिम, बेटियां गलती भी बेटे बेटियां कर जाते हैं, बेटियां दुआएं कर रही थी, अबू हम मर जाएं, आपके पास पहुंच जाएं, अम्मी ने हमें घर से निकाल दिया। ये माहौल आज के इस दौर में है, मैं भी इतनी सख्त हो चुकी हैं। दोस्ताने ग्रामी कदर, बहन भाई के पास मनाने आ जाए तो धक्के मिलते हैं, और अगर भाई भाई से कोई रابطہ कायम करना चाहे वो उसके एक गुनाह को लेके बैठ जाता है और सारी जिंदगी भाई भाई से नहीं बोलता, ये कसमें उठा ली जाती हैं। दोस्ताने ग्रामी कदर, मेरे और आपके नबी फरमाते हैं कि हम अपने हमसायों के साथ नेक सलूक करो, और एक हदीस के अल्फाज हैं जो फरमाते हैं कि अपने हमसायों
को अपने सालन से भी तकलीफ ना दूं। अब सालन से भला तकलीफ क्या होती है? बंदा जब सालन बनाता है तो उसकी खुशबू उड़ती है। अगर पड़ोस में चली जाए तो पड़ोस वाले बच्चे कहें बाबा से कि बाबा साथ वाले तो गोश्त बना रहे हैं, हम भी जरा गोश्त बनाते हैं, हम भी जरा गोश्त बनाए। कहा नहीं बेटा, हमारे पास पैसे नहीं। तो ईमान से कहिए, उस बाप के दिल की कैफियत क्या होगी जिसके पास पैसों की वजह से वो अपने बच्चों की ख्वाहिश पूरी नहीं कर सका। हजूर फरमाते हैं अपने पड़ोसियों का ख्याल रखो। आज मुआशरा ही बदल चुका है, आज बहनों का हक खाया जा रहा है, आज लोग बहनों की शादियां नहीं करते, कहीं ये जायदाद किसी और के नाम ना चली जाए। तो आज ये जुल्म है। दोस्ताने ग्रामी कदर, एक साबी मेरे नबी की बारगाह में आए, उन्होंने कलमा पढ़ा और साबियत में शामिल हो गए और आंसू बहाने लग पड़े। हजूर फरमाते हैं क्या बात है? कहा हजूर एक गम खाया जा रहा है। कहा मैं जमाना जहलियत में था और तजारत की गरज से निकला, मेरी बीवी उम्मीद से थी और मैं लंबे सफर पर निकला। तो हजूर 3-4 साल बाद घर जब लौटा तो मेरे आंगन में बेटी खेल रही थी और वो बोलती भी थी और चलती भी थी। हजूर जब मेरी बीवी ने उसे मोहब्बत डाली मेरी, ताकि मोहब्बत करेगी तो बाप को रहम आ जाएगा। हजूर मैं घर में दाखिल हुआ तो मेरी बेटी मेरे साथ चिमटी कि मैं उसका बाबा हूँ। बातें की उसने मीठी मीठी प्यारी प्यारी, लेकिन मैंने उसकी ना सुनी, मैंने उसको कोई तरजीह ना दी। वो बुलाती रही, चिमटती रही। हजूर 2-3 दिन गुजरे तो मैंने उसे उठाया और घर से बाहर निकल गया। बीवी हाथ जोड़ती रही, मैं उसको बाहर ले गया। जब मैं उसको अपने कांधों पे सवार करके ले जा रहा था तो रास्ते में मुझसे प्यार कर रही थी, बाबा हम शहर को जा रहे हैं, बाबा हम किधर जा रहे हैं, जरा बताओ तो सही। लेकिन हजूर मुझे तरस ना आया। मैं एक जगह पहुंचा, वहां मैंने कब्र खोदनी शुरू कर दी। मैंने कब्र खोदी और अभी आधी कब्र खोदी तो मेरे चेहरे पे पसीना था कब्र के खोदने की वजह से। मेरी बेटी नन्हे नन्हे हाथ उठा के मेरे माथे को साफ करती है, कहती है बाबा बस कर दे, थक गया, कल बाकी काम कर लेना। लेकिन हजूर मुझे तरस ना आया। मैं फिर खोदने की गर्ज से नीचे हुआ तो ऊपर उठा हूं तो क्या देखता हूं, बेटी गायब है और नजर नहीं आ रही। मैं दाएं देखता हूं, बाएं देखता हूं, लेकिन बेटी नजर नहीं आ रही। और हजूर थोड़ी देर बाद देखता हूं कि बेटी दौड़ी दौड़े नन्हे नन्हे कदमों के साथ दौड़ के आ रही है और उसने अपना कपड़ा गीला किया हुआ है और मेरे पास आके कहती बाबा ये पी लें, आपको प्यास भी लगी हुई है। हजूर फिर भी मुझे तरस ना आया, फिर भी मुझे तरस ना आया। मैं कब्र खोदता रहा, मैंने कब्र खोद ली। हजूर मैंने बेटी को लिटाया और उसके पांव पर मिट्टी डाल दी। जब नन्हे नन्हे कदमों पर मिट्टी डली तो बेटी चीख मार के रोने लग पड़ी, बाबा बताओगे? बाबा बताओगे मेरा कसूर क्या है, मेरा कसूर क्या है, क्या मैं तुम्हारे घर बेटी बन के आया? ये मेरा कसूर है। लोगों मैं आपसे सवाल करता हूं, क्या बेटियों का ये कसूर है? आप और मैं उसे हक नहीं देते कि वो बेटी बन के आपके आंगन में आई है। उस वक्त तो काफर लोग कत्ल करते थे, आज भी बेटियों का मुआशी कत्ल हो रहा है और कोई आवाज नहीं उठाता। कोई भी पीर, कोई भी मौलवी, कोई भी इलामा आवाज नहीं उठाता। अब जो बेटी का हक खा के बैठ गया है और बेटी का हक गसब कर गया है, वो नमाजें पढ़े, मजलसे करवाए, मिलाद पढ़े, दोस्ताने ग्रामी कदर वो लाखों इबादतें करे, वो हुसैन हुसैन करे, खुदारा उसको हुसैन भी उस जब वो हुसैन के सामने आएगा हुसैन भी रुख फेर लेंगे। वो लोग तो काफर थे और बेटियों को जिंदा दरगोर किया करते थे, तूने भी बेटी को मुआशी कत्ल किया है, क्या तू हमारा आशिक है? तो ईमान से कहिए, अपने गिरेबानों में झांके तो सही, आज बेटियों का मुआशी कत्ल हो रहा है कि नहीं हो रहा? आज लैंडलॉर्ड अपनी बेटियों को शादी नहीं करता कि इसका जो हमारी जायदाद है किसी और की तरफ ना चली जाए।
दोस्ताने ग्रामीय कदर मिलाद से काम नहीं चलेगा, मजलस से काम नहीं चलेगा, हुसैन हुसैन करने से काम नहीं चलेगा, नबी नबी करने से काम नहीं चलेगा। काम तो तब चलेगा, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना। तो दोस्ताने ग्रामीय कदर करबला में क्या दिखाया जा रहा था, लोगों अगर उस्वा हसना की मिसाल देखनी हो और कामल मिसाल देखनी हो तो करबला में हुसैन को नेदे पर देखो, अकबर की जवानी को लुटते हुए देखो, असगर की मासूमियत को तीर के निशाने में देखो, और आबरूए अली करबला के मैदान में देखो। एक ताबी कहता है मैं 18 साल और या 18 साल से ज्यादा हजरत जैनब का पड़ोसी रहा हूं, एक भी दिन मैंने जैनब को बाहर निकलते हुए नहीं देखा। लेकिन जब नाना के अजमत की बारी आई, नाना के दीन की बारी आई, तो फिर कुछ नहीं देखा, फिर सब कुछ निछावर कर दिया। ना ऑन मोहम्मद बचाए, ना अपनी आबरू को का पास रखा, का अब दीन की बारी है, अब जैनब अपने आप को घर में नहीं रोकेगी। तो दोस्ताने ग्रामी कदर ये शियार दिया है आले रसूल ने। आले रसूल असल में इंतहा मोहब्बत रसूल का नाम भी है। इश्के रसूल की इंतहा देखनी हो तो करबला में देखो, मोहब्बत रसूल की इंतहा देखनी हो तो करबला में देखो। आज तो सगी बेटी को बाप हक नहीं दे रहा, आज सगी बहन को भाई हक देने से कासर है। ये बातें थोड़ी कड़वी तो हैं, लेकिन हकीकत यही है। इनसे पर्दा ना, इन पर पर्दा ना डालिए, बल्कि इनको आश्कार कीजिए। मौलवी डरता है, इमाम डरता है, पीर डरता है कहीं पीरी ना छूट जाए, लोग मेरे मुरीद हो ना बंद ना हो जाएं, कहीं इमामत हाथ से ना छूट जाए। ना ना, ये हुसैन बता गए, अगर यजीद के हाथ में रिजक होता तो हुसैन कभी भी उसके मुखालफ ना लड़ते। हुसैन तो एक ही बात कर गए, लोगों जहां पे दीन की बात आ जाए, भूख तो क्या अकबर की जवानी पे लुटाना आ जाए तो लुटा डालना। ये पैगाम हुसैन है। तो दोस्ताने ग्रामीय कदर, आज भी बेटियों का मुआशी कत्ल हो रहा है, जितने मौजूद हैं और जिन्होंने नहीं दिया आज तक बहनों को हक, वो नमाजे पढ़े, रोजे रखें। मेरे और आपके नबी फरमाते हैं जिसने एक लुकमा भी हराम का अपने मुंह में डाला उसके बाद उसका 40 दिन तक कोई अमल कबूल नहीं, कोई अमल। ये कोई और जुबान नहीं कह रही, ये लब खुले तो अल्लाह कुरान में कहते हैं महबूब बोलता तू नहीं, लब तेरे खुलते हैं, बोलता तेरा रब है। तो दोस्ताने ग्रामी कदर उन लबों की आवाज है, 40 दिन तक उसका कोई अमल कबूल नहीं। और हजरत मौला अली शेर खुदा करमुल्लाह ताला वजहुल करीम आप इरशाद फरमाते हैं कि वो जालिम मेरी नजर में कमजोर है जिसने किसी का हक खाया हुआ है, और वो मजलूम मेरी नजर में ताकतवर है जिसका हक किसी ने छीन लिया। जब तक अली उसको हक ना दिलवा दे, अली उस ताकतवर को कमजोर समझता है कि ये गासब है, जालिम है, और जालिम कमजोर होता है अली की नजर में। आज देखें जालिम के आगे हम कितना, यजीद को तो बड़ी लानते करते हैं, मर गया क्योंकि इसने कहना कुछ नहीं, लेकिन आज का यजीद हमारे सामने फिरता है जिसने बेटियों का हक गसब किया हुआ है, जिसने बहनों का हक खाया हुआ है। आज का यजीद हमारे सामने है, हमारी जुर्रत नहीं होती कि हम बात भी कर जाए। तो दोस्ताने ग्रामी कदर हुसैन उस जात का नाम है जो वक्त के यजीद को आंखों में आंखें डाल के बात करता है, और वो तख्त पर भी बैठा रहे और ये नेदे पर चढ़ के भी जिंदा हो जाता है। तो दोस्ताने ग्रामी कदर आओ, आज पड़ोसियों का तो बड़ी दूर की बात है, आज बंदा होटल पे जाए तो दोस्त कहें यार बस इतना ही बड़ा, नहीं नहीं झिझकने की जरूरत नहीं है, जो तुम्हारा दिल खाओ, ये पैसे होते किस लिए हैं। लेकिन घर में जाए तो बीवी कहे मुझे इस चीज की जरूरत है, कहा मेरे पास पैसे नहीं, तलख कलाम हो जाता है, आग बगोला हो जाता है कि मेरे पास पैसे नहीं, पैसे नहीं। तो बाहर तो खर्चते हुए झिझक नहीं रहा था और होटलों पे बैठे हुए बड़े मजे से लुटा रहा था, कहा यार ये पैसे लुटाने के लिए होते हैं, बचाने के लिए थोड़ी होते हैं, जो तेरा दिल चाहे वो मांग। लेकिन घर में बीवी के साथ कैसे सलूक कर रहा है। दोस्ताने ग्रामी कदर माँ कहे बेटा मुझे चादर ला के दो, सर्दी बड़ी है, माँ बस मेरे पास पैसे नहीं। लेकिन दोस्तों में बैठा चाहे उधार ही उठाना पड़े, उधार लेके भी अपने दोस्तों को राजी करता है। दोस्ताने ग्रामी कदर
तेरे और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, खैरुकुम खैरुकुम ले अहली व आना खैरुकुम ले अहली। हजरत फरमाते हैं तुमसे बेहतर वो है जो अपनी अहल के लिए बेहतर है, और मैं तुम सबसे बेहतर हूँ, मैं अपनी अहल के लिए बेहतर हूँ। तो दोस्तान ग्रामी कदर, आज मॉल कैसे हैं, हजारों लाखों रुपए होटल पे बैठे लुटा जाते हैं, लेकिन घर में हमारे सलूक कैसे हैं, बार मीठे बोल बोले जाते हैं। एक बिजनेसमैन जब बिजनेस पे बैठा होता है तो बड़े मीठे बोल बोल रहा होता है, जी बाजी जी भाईजान ये कपड़ा दिखा दे, वो दिखाता है, ये नहीं आप ये दिखा दे, वो दिखाता है, ये नहीं आप ये दिखा दे, वो दिखाता है, सारी दुकान भी वो खंगाल मारे तो उसके चेहरे पे पसीना नहीं होता, इसके माथे पे बल नहीं होता। क्यों पूछा जाए, क्यों नहीं, ये इतनी तुझे मेहनत करवाई और सौदा भी नहीं खरीदा, कहा ये मेरी दुकानदारी है, अगर इससे गर्म होऊंगा तो मेरी दुकानदारी खराब हो जाएगी। तू चंद टकों की खातर और चंद नफे की खातर तू इतने अखलाक से बोले, जिसके कदमों में तेरी जन्नत है उस माँ के साथ तेरे सलूक क्या है, जिसके कदमों में तेरे और मेरे नबी फरमाते हैं कि जन्नत है, उस माँ के साथ तेरे सलूक कैसे है, ये मैं और आप बेहतर जानते हैं। दोस्ताने ग्रामी कदर, बहुत सारों को जानता हूँ और बहुत सारों के अल्फाज मुझ तक पहुँचते हैं कि माएँ कहती हैं कि पीर साहब दुआ कीजिए, बेटे अच्छा बोल नहीं बोलते, जब भी बोलते हैं माँ को गाली देते हैं। तो दोस्ताने ग्रामी कदर, या मिलाद सुना, सारी रात मेरे नबी का तस्करा सुना और घर जाके माँ के साथ तलख बोल लिया, आपका ये सारा मिलाद सुनना बेकार गया, रायगां गया, आपके नबी आपसे राजी नहीं होंगे, क्योंकि आपके नबी तो फरमाते हैं अल्लाह की रजा वालदैन की रजा में है और अल्लाह की नाराजगी वालदैन की नाराजगी में है। तो आज वालदैन की नाराजगी मूल लेके बड़े बड़े सफर किए जाते हैं। तो दोस्ताने ग्रामी कदर, आओ मेरे नबी यमन की तरफ रुख करके सरदाह भरते हैं, साहब पूछते हैं आका क्या वजह है, हजूर कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इधर मेरा आशिक रहता है, आशिक रहता है, कहा इतना बड़ा आशिक है फिर मिलने क्यों नहीं आता, हजूर फरमाते हैं उसकी माँ बीमार है, वो माँ की खिदमत में महव है। तो दोस्ताने ग्रामी कदर, जो माँ की खिदमत में महव हो हजूर उसकी तरफ रुख किया करते हैं। तो आओ दोस्ताने ग्रामी कदर, हजूर फरमाते हैं अपने हमसायों के साथ नेक सलूक करो, कामल मुसलमान बन जाओगे। और चौथी नसीहत हजूर फरमाते हैं, जो तुझे अपने लिए पसंद हो वही दूसरे मुसलमान के लिए पसंद करो, वही दूसरे मुसलमान के लिए पसंद करो। तो दोस्ताने ग्रामी कदर मैं कहा करता हूँ, अगर मुझे पसंद है कि मेरी बहन बेटी बीवी को कोई देखे, कोई मेरी इज्जत की तरफ देखे, तो भला कोई मैं भी किसी की इज्जत को देखूं। अगर मुझे नहीं पसंद कि कोई मेरी बेटी मेरी बहन मेरी बीवी मेरी इज्जत की तरफ मैली आंख करे तो मैं उसकी आंख निकाल दूं। जब तू किसी की बेटी को देखता है तो फिर किस दहाने पे अपने आप को खड़ा करता है। तो दोस्ताने ग्रामी कदर, मैंने अक्सर बुजुर्गों से ये कहते हुए सुना, कोई गल नहीं मुंडे हैं जी, मुंडे इंज करते रहते हैं। दोस्ताने ग्रामी कदर, अगर मुंडा किसी की इज्जत की तरफ देख रहा है वो भी तो किसी की बेटी है जिसको ये लड़का देख रहा है। तो दोस्ताने ग्रामी कदर, आज माहौल ही बदल चुके हैं, जो तुझे अपने लिए पसंद हो वही दूसरों के लिए पसंद करो। हजूर फरमाते हैं कामल मुसलमान बन जाओगे, आज ऐसा माहौल नहीं, खाने की टेबल पे क्या माहौल बना होता है, ये शादी ब्याह पे और मुख्तलिफ सरमनी में मैं जाता हूँ देखता हूँ, बुजुर्ग बेचारे तड़पते रहते हैं, ये जवान पीछे हटे तो हम भी ले लें, वो उनसे पूछा जाए क्यों रुके हूँ कि ये हमें धक्के देंगे और हम गिर जाएंगे, ज़ैफ़ी की वजह से कदम मजबूत नहीं है और ये लड़के जान नहीं छोड़ रहे, मैंने अपनी आंखों से देखा है लड़के वो बूफे का घेरा कर लेते हैं और उस वक़्त तक वहाँ से हटते नहीं जब तक अपनी खुराक मुकम्मल ना कर लें। तो दोस्ताने ग्रामी कदर, मेरे और आपके दीन में ऐसा नहीं, दीन में तो ये पैगाम है खुद भूखे भी रह जाएं दूसरों की भूख का ख्याल करें, यही आले रसूल का पैगाम है। वो वाकया आपको याद नहीं कि दर पे कैदी यतीम और असीर आते हैं, यतीम और कैदी और असीर आते हैं तो वो मांगते हैं तो ये घर वाले खुद भूखे रह जाते हैं और उनको खिला देते हैं। तो दोस्ताने ग्रामी कदर ये माहौल है, आज फकीर आ जाए तो हम धुतकार देते हैं। तो दोस्ताने ग्रामी कदर चौथी वसीयत,
पड़ोसियों का ख्याल रखेंगे, करेंगे ना ये चार वसीयतें। और पांचवी वसीयत हजूर फरमाते हैं ज्यादा हंसना करो, ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है, ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है। तो आज चुराव में बैठ के लोगों का मजाक उड़ाया जाता है, लोगों की इज्जतों का मजाक उड़ाया जाता है और कह के लगाए जाते हैं, तो दिल मुर्दा ना हो तो और क्या हो। हमारे नबी फरमाते हैं ज्यादा हंसना करो, ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है। आओ दोस्तों ने ग्रामी कदर, आज बस वसीयतें नहीं कर रहा, आठ करता हूं लेकिन आज सिर्फ एक वसीयत कर रहा हूं। कोई बंदा चाहता है अगर किसी के दिल में है कि गुनाह जिंदगी से छूट जाए, तो नुस्खा मैं बता रहा हूं, अगर गुनाह ना छूटे तो रोदे मैशर आपका हाथ हो मेरा गिरेबान। गुनाह से छुटकारे की बात बता रहा हूं और यह भी अपनी जुबानी बता, जुबान मेरी रही है, बात आपके नबी की है। जो बंदा गुनाह से छुटकारा चाहता है, आज की ये दुनिया सालम हो चुकी, कहते हैं लोग कहते हैं मोबाइल खराब करता है, मैं चैलेंज के साथ कहता हूं जो मेरी इस बात पर अमल करे उसको ये भी खराब करे तो रोदे मैशर अल्लाह मुझे बख्शे ना। ये बात सिर्फ एक बात ही है, एक बात में ये सारे गुनाहों से छुटकारा। मेरे और आपके नबी फरमाते हैं किसी बंदे के इस्लाम का हुसन ये है कि वो बेमकसद काम छोड़ दे। इसको आपने बेमकसद इस्तेमाल नहीं करना, जो बंदा इसे बेमकसद इस्तेमाल ना करे, बा मकसद इस्तेमाल करे, फिर भी ये गुनहगार करे तो रोजे मैशर आपका हाथ और मेरा गिरेबान। इससे बड़ी कोई बात नहीं कह सकता। रोजे मैशर अल्लाह तो देख रहा है ना, कोई और देखे ना देखे, अल्लाह तो सुन रहा है, कोई और सुने ना सुने। तो दोस्तान ग्रामी कदर मैंने लफाज कहे और मेरे रब ने लिख लिए और रोजे मैशर मैंने अपने रब के सामने पेश होना है। तो गुनाहों से छुटकारे का क्या तरीका है, अपनी जिंदगियों से बेमकसद काम खत्म कर दे। करेंगे ना, पहली बात। अब पांचों वसीयत इकट्ठा कर रहा हूं, क्या करना है, गुनाहों से बचने की कोशिश करनी है, क्या करना है, गुनाहों से बचने की कोशिश करनी। दूसरी बात, अल्लाह की रजा में राजी रहना है, ऐसे नहीं करना ऐ सारियां मुसीबतें साढ़े वास्ते हैं, ये बातें नहीं अच्छी। तो दोस्तान ग्रामी खैदर अल्लाह की रजा में राजी रहना है, पड़ोसियों का ख्याल करना है, अगर गरीब पड़ोसी है तो और भी ज्यादा ख्याल करना है, पड़ोसियों की ख्याल करना है, मदद करना है। और चौथी, जो अपने लिए पसंद है वही दूसरों के लिए पसंद करना है। और पांचवी बात कि ज्यादा हंसा ना करो, ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है। अगर मेरी बातों से कोई दिल आजारी हुई हो तो मैं माजरत चाहता हूँ, मकसद नहीं था आपके दिल को अजुर्दा करूँ, मकसद सिर्फ ये था कि आपको आपके आका की बातें सुनाऊँ, शायद कि तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात।